हेलो दोस्तों, मैं आज एक फ्रिज की कंप्लेंट पर आया था। तो मैंने यहाँ पे एक चीज़ अजीब देखी। आप देखो, फिल्टर पे और से उसके डिस्चार्ज की पाइप पर एमसील लगा रखी है। कि कौन लोग हैं जो इस तरीके का काम करते हैं यार, मैकेनिक को बदनाम करने के लिए। ये देख रहे हैं आप, पूरे फिल्टर पे एमसील लगा रखी है, ऊपर सेक्शन की पाइप पे एमसील लगा रखी है। कहाँ के बंदे हैं? क्यों करते हो यार ऐसे काम? कहाँ से आते हो आप लोग जो इस तरीके से का काम करते हो? एमसील से गैस रुकती है कभी? वो भी फिल्टर पे लगाने से। ये देखो।